हेलो एवरीवन, वेलकम और वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब। आज मैं करने वाली हूँ फिर से एक और बार स्नीजिंग चैलेंज। ये रिक्वेस्टेड वीडियो है। स्नीजिंग चैलेंज ऑलवेज़ रिक्वेस्टेड ही होती है और आप लोग को बहुत पसंद भी आती है मेरे स्नीजिंग चैलेंज की वीडियोस। और आज मैं करने वाली हूँ ईयरबड से स्नीजिंग चैलेंज। सिर्फ ईयरबड से करूँगी आज, और किसी चीज़ से नहीं करूँगी। इंटरेस्टिंग होने वाला है वीडियो, तो लास्ट तक देखिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। मैंने ईयरबड का पूरा पैकेट ले लिया है यहाँ पर। इसमें से मैं एक ईयरबड निकाल लूँगी। हमारे घर में रखी ही रहती है मोस्टली ईयरबड्स। अनकट होगा ये वीडियो, सिर्फ ईयरबड से मैं ट्राई करूँगी कि स्नीज़ आ जाए। वैसे क्या होता है कि जो नुकीली सी चीज़ें होती हैं उससे जल्दी आ जाती है स्नीज़। इस तरीके की चीज़ों से कभी कभी नहीं आती है, थोड़ा देर में भी आती हैं। तो आप लोग फुल वॉच करिएगा वीडियो को। तो चलिए बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं। वीडियो पूरी तरीके से अनकट होगा, मैं कोई भी कट नहीं लगाऊंगी वीडियो में। तो चलिए लेट्स स्टार्ट द वीडियो। तो चलिए सबसे पहले राइट नोज़ होल में ट्राई करते हैं। बहुत ज़्यादा गुलगुली हो रही है इसको अंदर डालने से नोज़ में। आंखों में से आंसू आ गए और छींक भी आ गई मुझे आने वाली है। बहुत सारे लोग कंप्लेंट करते हैं कि आप छींकते समय हाथ रख लेते हो मुँह पे, तो कभी कभी रखना पड़ता है। थोड़ी सी सिचुएशन क्रिटिकल हो जाती है जब और इससे ना जो नोज़ हेयर है वो बहुत ज़्यादा मतलब वाइब्रेट हो रहे हैं, एक तरीके से आप कर सकते हो। तो इसलिए मतलब जल्दी भी आ गई मुझे छींक इससे। बहुत ही तेज़ वाली आ रही है इससे तो छींक। और मैंने आप लोगों से कहा था कि वट सावित्री व्रत आप लोग जा करके देखिए। मैंने आई कार्ड में भी दिया था, तो काफ़ी लोगों ने वॉच भी किया है। वो बहुत अच्छा गया है मेरा वो व्लॉग भी। तो थैंक यू फॉर सपोर्टिंग। इसी तरीके से सपोर्ट करते रहिए आप लोग, और आपकी रिक्वेस्ट मैं कंप्लीट करती हूँ हमेशा। खांसी आ गई। आपकी रिक्वेस्ट मैं हमेशा कंप्लीट करती हूँ। और अगर आप नए हैं चैनल पर सब्सक्राइब कर लीजिए। आपकी जो भी रिक्वेस्ट हो आप मुझे कमेंट सेक्शंस में ड्रॉप आउट कर सकते हैं। मैं ट्राई करूँगी कंप्लीट करने का पूरी तरीके से। ओके, सो मैं दूसरी तरफ से ट्राई करती हूँ, इस वाले होल में, लेफ़्ट होल में। खांसी आ गई। अभी नहीं आ रही है इसमें, मुझे स्नीज़ नहीं आ रही है इधर साइड से। इधर से तो नहीं आ रही है अभी, इधर से ट्राई करते हैं दोबारा से। तो मैं दूसरी ईयरबड लेती हूँ, न्यू, उससे ट्राई करती हूँ। तो और बहुत ही सस्ता सा मिल जाता है ये। 100 पीसेस मिल जाते हैं 20 रुपये में। तो काफ़ी ज़्यादा सस्ता है ये। बात करती तो मैं छींक नहीं आती है। आ रही है। ये वाली बहुत तेज़ थी।
ये ईयरबड से सील आ गई ना, क्योंकि ये जो पहली वाली है ना, इसमें थोड़ी सी गंदगी लगती है नोज़ की, तो इससे नोज़े मेरे वाइब्रेट नहीं हो रहे थे, इसलिए न्यू से आ गई। मुझे लगा ही था क्योंकि थोड़ी सी वेट भी हो गई थी पहले वाली। हाँ ये आते आते रह गई। जब हिचकी या बर्प या स्नीज़ आते आते रह जाती है तो बहुत ज़्यादा और ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। अच्छा, आप लोग मुझे चाहें तो इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। मेरी इंस्टाग्राम हैंडल आईडी है, नीचे फ्लैश हो रही है, सॉरी नीचे फ्लैश होगी और डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे भी आपको मिल जाएगी। आप मुझे जा कर के वहाँ पर फॉलो कर सकते हैं और मेरी रील्स भी देख सकते हैं। अच्छा, तो इधर वाली जो राइट वाली नोज़ होल है ना, यहाँ से ज़्यादा आ रही है बजाय कि लेफ़्ट से। लेफ़्ट से पता नहीं क्यों एक दो ही आई हैं अभी तक, ज़्यादा नहीं आई हैं, कि मैं ट्राई कर रही हूँ बराबर। एक बार और लास्ट बार मैं ट्राई करती हूँ राइट होल से। तो अब नहीं आ रही है। 2 ईयरबड मैंने यूज़ कर ली हैं इस पूरी वीडियो को कंप्लीट करने के लिए। तो यहाँ पर होता है मेरा ईयरबड से स्नीजिंग चैलेंज एकदम कंप्लीट। ओके, सो कैसी लगी आपको वीडियो? मैंने चैलेंज कर लिया है कंप्लीट। जिसकी भी रिक्वेस्ट थी मुझे याद नहीं है, शायद लास्ट वीडियो में लास्ट वीडियो में रिक्वेस्ट आई थी, तो मैंने कंप्लीट कर दी है। कैसा लगा आपको वीडियो? लाइक ज़रूर करिएगा, जिसकी भी रिक्वेस्ट थी वो तो ज़रूर लाइक करिएगा। और आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। मेरी इंस्टाग्राम आईडी है इट्स मी कुमुद, नीचे फ्लैश भी हो रही है, आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगी। आप वहाँ जा करके मेरे को फॉलो करिए, सपोर्ट करिए, ठीक है। इसी तरीके से अपना सपोर्ट बनाए रखिए और स्टे होम, स्टे सेफ। चलिए मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक और अच्छे से वीडियो चैलेंज ब्लॉग के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।